Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve binestaine salatu vesselamu ala seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi tayyibin tahirin el masumin el muntajibin el muntakhabin. Kâle Allahu tebaraka ve teala fi şanihi. İnnemâ yuridullahu liyuzhibankum rijse ahlel beyti ve yutahirakum tathira. وَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَىٰ عَدَائِهِمْ اَجْمَعِينَ مِنَ الْآنِ الٰى قِيَامِ يَوْمِ الدِّينِ اَمَّا بَعْدُ فَقَدْ قَالَ اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَىٰ فِي مَوْقِعِ كِتَابِ الْمَجِيدِ وَالْفُرْقَانِ الْحَمِيدِ وَقَوْلُهُ الْحَقُّ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. واجب الاحترام سامعین گرامی مومنین کرام، ہمارا سلسلہ گفتگو اسیران کربلا کی وہ انقلابی اقدامات، ان کے وہ کارنامے جو انہوں نے کربلا کے بعد جو ہے وہ سر انجام دیے، جو معجزات، جو صبر و استقلال کے وہ پہاڑ، جنہیں لوگ اسیر بنا کے یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم انہیں اسیر کر چکے ہیں، یہ ہمارے ماتحت ہو چکے ہیں کیونکہ ہم نے ان کے گلے میں توک ڈال لی ہے، بیڑیاں ڈال لی ان کو، جو ہے وہ ہم نے کڑیوں میں جکڑ لیا، ان کے ہاتھ ہم نے پسے گردن باندھ دی ہیں، ان کو ہم نے رونے کی اجازت نہیں دے رہے، انہیں اونچا سانس لینے کی اجازت نہیں دے دے کیونکہ یہ ہمارے قیدی ہیں، کیونکہ یہ ہمارے ماتحت ہیں. لیکن دراصل وہ ان کے قیدی نہیں تھے، وہ خود ان کے قیدی تھے. یہ جو واقعات گزرے ہیں، جو ہم نے مختلف منزلیں جو عرض کی ہیں، ان سب میں یہ سارا سلسلہ سامنے آ گیا. اور یہ ہماری سلسلہ گفتگو یہاں پہ ختم ہوا تھا کہ یہ 3 دن تک اس قافلے کو دربار کے باہر جو ہے وہ کھڑا کیا گیا. پھر اس کے بعد حضرت سہیل ابن سعدی سے بی بی ام کلثوم نے انہوں نے 100 درہم دے کے وہ قافلے والوں کو جو ہے جن کے ہاتھ میں وہ جو سر جو ہے وہ جنہوں نے نوک نیزہ پہ بلند کیے ہوئے تھے، ان سروں کو آگے کروایا. یعنی آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ داخلہ جو تھا اہل بیت اطہار کا دربار یزید میں، یہ انتہائی تکلیف دہ بات تھی اہل بیت کے لیے. یعنی اس وقت لوگوں میں مٹھائیاں تقسیم کی گئیں، شراب تقسیم کی گئی، لوگوں کو یہ جشن کی دعوت دی گئی تھی، ان کے لیے ہر قسم کے پکوان جو ہے وہ تیار کر دیے گئے تھے. اور پھر لوگ جو ہے وہ جوک در جوک وہ جمع ہو گئے تھے، حتیٰ کہ لباس تک لوگوں میں فاخرہ تقسیم کیے گئے کہ جشن میں آ کے شرکت کرو تم، کیونکہ وہ باغی آ رہے ہیں. آپ اندازہ لگائیں کہ 3 دن تک تو 3 دن سے پہلے اس دربار کو، اس علاقے کو سجایا جاتا رہا، 3 دن تو باہر کھڑا کیا گیا، باہر باب سعد پہ بٹھایا گیا اہل بیت اطہار کو کہ ابھی وہ یزید جو ہے نا وہ فارغ نہیں ہے، اور ابھی وہ دربار کا وہ ماحول جو ہے وہ نہیں بنا. انتظار تھا مختلف علاقوں سے، اپنے بڑے بڑے لوگوں کو بلایا ہوا تھا، سفرا کو بلایا ہوا تھا، سفیروں کو بلایا ہوا تھا. تو یہ مشکل ترین کام تھا، یہ داخل ہوئے ہیں جب یہ اہل بیت اطہار کا یہ قافلہ. حتیٰ کہ ہر جگہ ایک ایک تاریخ ہے. ایک بوڑھا شامی تھا کوئی، دیکھیے اس سارے ماحول کو سمجھنے کے، تھوڑا سا میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ وہ جو شام کے لوگ تھے نا، ان کے دین کو تھوڑا سا دیکھنے کی ضرورت ہے کہ وہ کیسا دین تھا. اسلام جو ان کے پاس اسلام تھا، وہ کیسا اسلام تھا، کیونکہ وہاں پہ کوئی سرکار سید الانبیاء تو گئے نہیں، صحابہ بھی اس طرف نہیں گئے جو برگزیدہ صحابی تھے جناب رسالت مآب کے. تو معاویہ 40 سال تک وہاں پہ حکمران رہا، اور ان 40 سالوں میں آپ اندازہ لگائیں نا کہ جو بچپن سے لے کے 40 سال تک کے جو لوگ تھے، کہ جنہوں نے صرف معاویہ کو دیکھا ہوا تھا، اسی کا دین دیکھا ہوا تھا، اسی کے بتایا ہوا دین. ویسے بھی لوگوں کا جو دین ہے اپنے ملوک کے اوپر ہوتا ہے، جو بادشاہ کا دین ہوتا ہے وہی لوگوں کا دین ہوتا ہے. تو بعض دفعہ ہمارے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یار وہ شامیوں کو کیا کچھ پتہ نہیں تھا کہ یہ کون ہے؟ اور یقیناً ان کو پتہ نہیں، کسی نے بتایا ہی نہیں. ہاں یہ انہیں ضرور بتایا گیا کہ یہ اہل بیت اطہار جو ہے نا، یہ دین سے نعوذ باللہ جو ہے نا وہ کافر ہو گئے ہیں، دین سے یہ باہر ہو گئے ہیں. اسی لیے تو وہ
मौला अमीरुल मोमिनीन के वो कह रहे थे अली का मस्जिद में क्या काम था। तो इस चीज़ को, इस सिनेरियो को सारे को सामने रखते हुए शाम के आपने उस कामयाबी को सामने रखना है कि इनका मुकाबला जो है सैयदा ज़ैनब सलाम वाला सरकार इमाम सजाद और ये काफिला जो है ईरान का था, इनका मुकाबला कैसे मुसलमानों से था कि जिन्होंने नबी को देखा था ना किसी सहाबी को करीब से देखा हुआ था, उनका दीन वैसे ही था कि जिस तरह माविया का दीन था, उसी दीन के ऊपर वो कारबान थे 40 साल तक। तो आप अंदाज़ा लगाए ना, और इसके बाद जो 60 साल तक समझ ले जो लोग थे उनके पास दीन जो है वो कैसा था, जैसा माविया ने बताया था, जैसा उन्हें पढ़ाया गया। लाखों लोग तो उसने इसलिए उनको हायर किया हुआ था कि जो सिर्फ़ अहले बैत अतहार की तहकीर किया करते थे, लोगों में उनको उनके ऊपर नफरीन करवाया करते थे, जुमे के खुतबों में, निजी महफलों में, हर जगह जो है वो उनका सिर्फ यही काम था कि ये ख़ानदान इस्मत व तहारत अहले बैत जो है ना इनका के बारे में लोगों को ये बताना है कि ये दीन छोड़ चुके हैं। दीन अगर अब है तो वो सिर्फ माविये के पास है, यही खलीफ़ातुल मुस्लिमीन। वो उसी चीज़ को सामने रखते हुए लोगों ने यजीद को उसका जानशीन समझते थे। इसीलिए तो देख लेना, और मौला को जो उसने खत लिखा उसने कहा कि मेरे पास इतने 1000 लोग हैं जो ऊँट और ऊँटनी में तमीज़ नहीं कर सकते, किन जिनसे तो जंग लड़ने के लिए इब्ने अबी तालिब आ रहे हो। जाहिल रखा हुआ था लोगों को, तो ऐसे लोगों में जाके फिर वो सरकार इमाम हुसैन की उस हकानियत को, उस बुजुर्गी को, उस करबला के उस कुर्बानी को लोगों तक पहुंचाना आपके ख्याल में कितना मुश्किल तरीन काम था। लेकिन सैयदा के उसी एक खुतबे ने सारा यजीद का प्रोग्राम जो था उसे मलिया मेड करके रख दिया। और ये काफिला जब चल रहा था, एक बूढ़ा बूढ़ा शामी करीब आके कहता है कि सरकार इमाम सजाद के करीब आके कहता है कि शुक्र है खुदा का कि जिसने तुम्हें नौज़ बिल्ला इस अंजाम तक पहुंचाया है, तुम्हें खुदा ने कत्ल किया है, तुम्हें नौज़ बिल्ला खुदा ने ये जो ये जिल्लत जो है वो दी है। बहुत सारे उसने सुनाए। सरकार सैयद साइदीन उसकी तरफ देख के कहते हैं क्या शामी, क्या तू कुरान पढ़ना जानता है? उसने कहा हाँ मैं कुरान जानता हूँ। क्या मोहम्मद मुस्तफ़ा को जानते हो? कहा यकीनन मैं उनका कलमा पढ़ने वाला हूँ। कहा फिर तूने कुरान में ये आयत नहीं पढ़ी, कुल्ला असालुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा? कहा यकीनन वो पढ़ी है। कहा वो कराबत दार हम हैं। इसकी आंखें बाहर आ गई, कहता है क्या मतलब है, आप तो बागी ने हो? कहा नहीं, वो रसूल ने जिनकी कराबत दारों की मोहब्बत है वह तुम्हारे ऊपर फ़र्ज़ किया, मुद्दत फ़र्ज़ किया, वो हम हैं। कहा फिर सूरह वो आयत नमा युरीदुल्लाहबान को मुरसाबैत की पढ़ी है? कहा हाँ यकीनन पढ़। कहा वो अहले बैत भी हम हैं। तो इसने अपना आप अंदाज़ा लगाएं कि ये दो जुमले थे सरकार सैयद साजिदीन के। भाई क्या कमाल है ना, यही कमाल है कि ये सारी दुख तकलीफ और दर्जा हर जगह शाम अशाम कह के भी रोते रहे, लेकिन उस शाम में भी शामी को ऐसा जवाब दिया है कि वो लाजवाब हो गया। अपना कहते हैं कि उसने अपना मामा उठा के ज़मीन पे सर पे फेंक दिया और ज़ोर ज़ोर से गिरिया करना शुरू कर दिया और तौबा इस्तगफार करना शुरू कर दी। और रवायत में ये भी है कि सरकार से माफ़ी मांगे और कहा कि मौला से कि मुझे किसी सूरत में मेरी तौबा कबूल हो सकती है, मुझे माफ़ी मिल सकती है। ये पहला तायब था शाम में और बूढ़ा था। मौला ने कहा हाँ, तुम अगर सच्चे दिल से तुमने तौबा कर लिया तो खुदा ने तेरी तौबा को कबूल कर लिया। जब यजीद को ये खबर मिली सुना को उसको उसने शहीद करवा दिया उसका सर। भाई ये तुम कितने लोगों के सर जो है वो तन से जुदा करोगे? यही वो लोग थे जिस जिस को ये खुशबू उसके मशाम तक जाती गई वो जब वो मुनकलब होता चला गया। ये दाखले से पहले की ये बात है, वो दरबार में दाखिल होने के बाद तो फिर एक इनकलाबी कैफियत थी। ये दरबार के बाहर ही शहादतें हुई, सहाबी रसूल थे एक उनकी शहादत यहाँ पे हुई। तो उन्होंने कहा कि तुमने औलाद रसूल को इस तरह दरबदर तुमने किया हुआ कि जिस तरह
पता नहीं किस इलाके के, जो वो गुलाम हूँ और अजीबोगरीब ये अहले बैत अतहार के साथ जो मामलात पेश आ रहे थे अजीब थे। खैर, ये किसी न किसी तरीके से ये काफ़िला जो है वो एक लैदा से एक मौजू है कि ये काफ़िला जब दाखिल हुआ है दरबार शाम में और उस तकलीफ़ और दर्द के साथ जिसके हाथ में जो था, अच्छा लोगों ने जिस्मानी जुल्म तो किए हैं, जो वो निश्तर जो उनकी ज़बानों से निकलने वाले वो लफ्ज़ जो है वो बयान हो रहे थे, जो वो लफ्ज़ों के तीर जो मार रहे थे वो उससे ज़्यादा सख्त थे जो के तीर जो है वो उनको जो है वो दूसरे मारे गए थे। खुदावंद करीम खुदा इस कौम को जो है वो लानत करे, उसको गर्क करे कि उसने ये काम किया। और आखिर को ये काफ़िला अपने आखिरी मार्के के लिए मौला हुसैन की उस कुर्बानी की कामयाबी का आखिरी मारका सर करने के लिए ये दरबार शाम में दाखिल हुआ। हालत ये थी कि जो एक ही मर्द थे कि जिसके गले में तौक थे, हाथों में हथकड़ियाँ थी, पाँव में बेड़ियाँ थी, एक ही रस्सी में तमाम कैदियों को बांधा गया था, बच्चों को भी, बड़ों को भी, छोटों को भी। और कहते हैं कि सरे सरकारे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को इसके सामने पेश किया गया। और कहते हैं कि जो तख्त पे बैठा हुआ था शराब पी रहा था, और अजीब अजीब रवायात हैं कि हम उन्हें बयान नहीं कर सकते, दिल में जो इंसान के घाव पड़ जाता है। कहते हैं कि शराब गिलास में बच जाती और जिनके लिए वो आयत उतरी थी इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबानकुम रिज़्ज़ा अहले बैत व युताहिराकुम तत्हीरा, के जो मिस्ताक के वो कहते हैं उनके सर के ऊपर ये उंडेल देता। और जो साथ बैठे हुए थे कुरैश के, वो छड़ी जो है वो ख़ास किस्म की एक छड़ी थी उसके पास, जिससे सरकार सैयदुल शुहदा के दांतों को वो लगा रहा था, उनके चेहरे की वो तोहीन कर रहा था। एक रवायत में पढ़ रहा था कि 2 साल का दौर हज़रत इमाम मोहम्मद बाकर से शायद आगे बढ़े और उसे कहा कि तेरे जो ये मशीर हैं ये फिरौन के मशीरों से ज़्यादा बदतर हैं। मुतवज्जे हुआ कि इतना छोटा सा बच्चा है ये कैसी बात कर रहा है, कहा तेरे मशीर जो हैं ये फिरौन के मशीरों से ज़्यादा बदतर हैं, इसलिए कि फिरौन के मशीरों ने जो वक्त का नबी था मूसा उसको बचा लिया था, लेकिन ये तेरे पास जो बैठे हैं जो तेरे हर बुरे फेल के ऊपर तेरे हर जुल्म के ऊपर तुम्हें दाद दे रहे हैं ये किसी सूरत में भी काबिले कबूल नहीं, ये उससे ज़्यादा बदतर हैं कि क्योंकि इन्होंने नवासे रसूल को, वक्त के इमाम को, इस वक्त के मूसा को बचाने की बजाय उनको शहीद करने के ऊपर कि तुम्हें मशवरे ये तुमसे बदतर हैं। मुझे नहीं देखे अंदाज़ा कर, ये पहला वो बच्चा था कि जिसने दरबार में लोगों में सन्नाटा छा गया कि भाई ये कौन बच्चा है, ये किसकी बात कर रहा है, और इतनी मुदल्लल बात उस इस बच्चे ने की है कि यजीद भी सोच में पड़ गया। उसके बाद कहते हैं कि जनाब सईदा बीबी सकीना सलामुल्लाह आगे बढ़ी हैं, उसने कहा क्या नबी की बेटियों को भी आप बिना तो नबी सब आया, क्या नबी की बेटियों को भी जो है वो इस तरह कैदी बनाया जाता है कि जिस तरह तूने बनाया हुआ है, क्या तू उस नबी का कलमा नहीं पढ़ता कि जिसकी औलाद को तूने इस हालत में जो है वो रखा हुआ। कहते हैं कि ये सारा सुन के फिर उसने कैदियों के जो है वो रवायत में है कि उनके जो है वो हाथ खुलवा दिए या उनकी रस्सियाँ जो उतरवा दी गई। और एक रवायत अजीब कि ये वो जुल्म था जो हुआ है। एक शामी आगे बढ़ के कहता है जनाब सईदा बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा के बारे में कहता है कि ऐ यजीद मैं इसको अपनी कनीज़ी में लेना चाहता हूँ। जब ये लफ्ज़ सुने सईदा जैनब सलामुल्लाह अलैहा के चेहरे के ऊपर वो जलाल आया, क्या तुझे शर्म नहीं आती, क्या तू ये कर सकता है। यजीद ने कहा हाँ मैं ये कर सकता हूँ। कहा कि अगर तू
ये कर सकता है तो फिर तू दीने मोहम्मद के ऊपर नहीं है, तू फिर उस रसूल का कलमा पढ़ने वाला नहीं है। फिर शर्मिंदा हो गया जब जनाबे सईदा के उस जलाल की उस आवाज़ के सामने ये शामी से पूछता है, शामी उससे कि भाई ये कौन है बच्ची का, ये फातिमा बिनते हुसैन बिनते अली हैं, बिनते फातिमा हैं। कहा वो शामी ये कहता है कि यजीद खुदा तुझ पे लानत करे, मैं तो समझा कि तू कहीं से इनको रोम के या कहीं से लोगों के वो कैदी बना के लाया हुआ, कि तूने रसूल की औलाद को, रसूल की बेटियों को तूने इस तरह जो है वो। उसके बाद कहते हैं कि उसने अपना सर से अमामा फेंका और उसके बाद रोना शुरू कर दिया अहले बैत से माफ़ी। बार रवायात में कि यजीद के ऊपर वो हमलावर हुआ, उसका सर कलम करवा दिया यजीद ने। आप अंदाज़ा लगाएं कि शाम में इस दरबार में कैसे कैसे मसाइल से, मुसीबतों, मुश्किलात से जो है वो अहले बैत अतहार गुजरे हैं, और इन तकलीफ़ों के ऊपर दामन से सब्र का दामन जो है वो उसे अपने हाथ से निदान जाने दिया, अपने अक्लो शऊर को जो है ना वो अपने हाथ से जो है वो नहीं जाने दिया। और क्या इनकलाब था वहाँ पे, ये जो वो ज़रबें लग रही थी सीद के ऊपर। कहते हैं कि सर जब लाए गए तो जब हज़रत अली असगर का सर लाया गया तो जो सफ़ीर था रोम का ज़ाहिरन या किसी और मुल्क आज़रबाईजान का ज़ाहिरन सफ़ीर था, वो खड़ा हो गया। कहता है यजीद ये तो बता, ये जो बाकी जितने जवान हैं इन्होंने तो तेरे ख़िलाफ़ जो है वो बगावत की होगी, तुझसे जंग की होगी, मुझे ये बता ये बच्चा जो है इसने किसके साथ जंग की हो, इसने कौन सा तुझ पर हमला किया। कहा यजीद हम तेरे इस दरबार से वॉकआउट करते हैं, तेरे इस जश्न में हम शामिल नहीं रहेंगे, क्योंकि हमें ये समझ आ गई है कि ये जंग नहीं हुई, ये जुल्म हुआ। और पहला वॉकआउट जो यजीद के दरबार से उन्होंने किया, उसके बाद बाकी वफूद भी जो है वो उठना शुरू हो गए। और ये था वो हरावल दस्ता जिनका सबसे छोटा सिपाही, सबसे कम सिन जो सिपाही है उसकी सिर्फ सूरत में, उसके उस सारे अकदस में इतनी ताकत थी कि उसने पहला जो है वो यजीद को पहली शिकस्त से दोचार किया। और कहते हैं कि थोड़ी देर गुजरी थी कि यजीद के महल से रोने की आवाज़ बुलंद होना शुरू हो गई। कहते हैं कि उसकी एक कनीज दौड़ती हुई बाहर आ गई दरबार में, आके उसने अपने सर को पीटना शुरू कर दिया। कहा यजीद तूने कैसा जुल्म किया, खुदा तुझ पे लानत करे। यजीद ने कहा खामोश हो जा, क्या तू बकती है। कहा तूने ये जो सर रखा हुआ था मैंने खुद ख्वाब में देखा है, कि ख्वाब में या ज़ाहिरन। उसने कहा मैंने देखा है कि आसमान के दरवाजे खुल गए हैं, एक हमारी नूर की उतरी है जिसमें सईदा बीबी फातिमा तो ज़ारा भी थी, साथ मरियम भी थी, साथ जो है वो हज़रत आसिया बीबी खदीजा भी थी शम्स, और बीबी के बाल जो है वो खुले हुए थे और इस सर को अपने सीने से लगा के गिरिया कर रही थी। वाह हुसैन है मेरे हुसैन, है मेरे बेटे यजीद, तूने ये जुल्म किया, तूने तो लोगों को बताया कि ये बागी था, लेकिन ये तूने जो जुर्म किया, तूने रसूल के बेटे को, तुमने फातिमा की औलाद को ज़िबा कर दिया। खुदा इस कनीस का ये पहला एहतजाज था, लेकिन सफ़ीरों की तरफ से भी एहतजाज हुआ, पहले शामी की तरफ से एहतजाज हुआ, फिर बूढ़े शामी, फिर रसूल के सहाबी की तरफ से, और इसी दरबार में जब ये इसको कत्ल करवा दिया इस कनीस को। कहते हैं कि ये जब ये हज़रत अबू बरज़ा सहाबी रसूल थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने इसकी तरफ देखा, कोई यजीद ये तू क्या कर रहा है, मैंने खुद नबी से सुना है, नबी को देखा है कि जुमे का खुतबा था, नबी ये खुतबा पढ़ रहे थे, अपने बेटे को अपने जानों पे बैठा हुआ था, प्यार भी कर देखा, इन्हीं होंठों को मैंने रसूल को चूमते हुए देखा, जिन होंठों की तू तोहीन कर रहा है। और उस खुतबे के जो अल्फाज है, सरकार सैयदुल अंबिया ने अपने हुसैन को जो है वो अपने जानों पर बिठाया हुआ था और मुसलसल ये कह रहे थे कि ये मेरा हुसैन है,
लोगो इसको पहचान लो, ये मेरा हुसैन है, ये मेरे जिगर का टुकड़ा है। लेकिन एक ऐसी, इसको 3 दिन का भूखा और प्यासा जो है वो ज़िबा कर दिया जाएगा, और इस पे जुल्म करने वाली, इसको ज़िबा करने वाली बदतरीन उम्मत होगी बरूए ज़मीन के, वो बदतरीन लोग होंगे जो मेरे इस बेटे के साथ जो है ये जुल्म जो है वो बरपा करेंगे। और उसके बाद कहा कि वो जो भी मेरे हुसैन के साथ ये जुल्म करेगा, मैं क़यामत वाले दिन उसकी शफात नहीं करूँगा। कहा यजीद, तूने ये कितना घाटे का सौदा किया, तूने उस नबी के नवासे को ज़िबा कर दिया कि जिसके बारे में रसालत माब ने कहा कि मेरी शफात से दूर हो जाएगा, तू नबी की शफात से दूर हो गया, तूने अपने लिए जहन्नम की आग को ख़रीद लिया। उसने कहा खामोश हो जा बूढ़े, तू अगर नबी का सहाबी ना होता रसूल का तो मैं तुम्हें तुम्हारी गर्दन उड़वा देता। भाई क्या शान है भाई, कहा मैं तो सहाबी रसूल हूँ, तुम मेरा इतना जब एहतराम कर रहा है, मुझे कह रहा है दरबार से निकल जाओ, लेकिन तुझे ये शर्म नहीं आई कि तूने नबी के सहाबी को तो दरबार से या वो ज़िंदा जाने दिया, और तूने नबी की उस औलाद को जो है वो ज़िबा कर दिया, नबी के उस टुकड़े को ज़िबा कर दिया जो नबी जिसके बारे में कहा था ये मुझसे है, मैं इससे हूँ। तो ये सारे के सारे जितने भी मामलात थे यजीद के दरबार से मुतल्लका थे, यजीद की बीवी थी वो आइंदा, वो आई, उसने आके अपनी कुर्सी जो है इन कैदियों के पास से है वो लगवाई, उसके बाद आके उनसे पूछना शुरू हो गई। वो इस खुशी में अपनी तरफ से शामिल थी तो कि मैं भी जश्न में शामिल हो जाऊं। और दो रवायतें हैं शाम इस तरह की, और एक करीब आके जनाब सैदा जैनब के बैठ जाती हैं और आके कहती हैं कि बीबी तू अपना तारफ तो करा, तू है मैंने ऐन आनती, तू कहाँ की रहने वाली है? बीबी ने कहा मिनल मदीना, मैं मदीना की रहने वाली। जब मदीना का नाम आया तो इसने अपनी कुर्सी जो है वो छोड़ दी, ज़मीन पे बैठ के कहा मदीना तो रसूल का? हाँ मैं मदीना तो रसूल मोहम्मद मुस्तफ़ा के शहर की रहने वाली हूँ। और उसके बाद कहती है बीबी से कि आ तारे फीना, क्या तू जानती है? अली इब्न अबी तालिब को कहा हाँ जैसा मैं जानती हूँ कोई नहीं जानता। फिर कहा क्या तू फातिमा तो ज़ारा को भी जानती है? कहा जैसा मैं जानती हूँ वैसा कोई नहीं जानता। कहा तारीफीना हुसैन इब्ने अली, क्या हुसैन इब्ने अली को भी जानती है? कहा जैसा मैं जानती हूँ वैसा तू नहीं जानती, कोई नहीं जानता। कहा क्या हुसैन इब्ने अली को भी जानती हो? कहा हाँ जैसा मैं जानती हूँ कोई और नहीं जानता। फिर कहा बीबी ज़रा अपना कान करीब कर, मैं तुम्हें अब उसका पूछ रही हूँ कि जिसका नाम लेना दरबार में मैं पसंद नहीं करती। का तारीफीना जैनब, क्या कु जैनब बिनते अली को भी जानती है? कहा जैसा मैं जानती हूँ ऐसा तू नहीं जानती, ऐसा कोई भी नहीं जानता। कहा आहिंदा तूने मैं जैनब को ना पहचाना? कहा जैनब तू इस दरबार में यजीद के दरबार में, तेरा अब्बास किधर है? कहा वो नोके नेजा को तो देख। कहा ये मेरा अली अकबर है, ये मेरा अब्बास है, ये उन्होंने मोहम्मद है, ये कासिम है, और वो तेरा पीर तेरा इमाम हुसैन इब्ने अली है कि जिसका सर जो है वो उसने तश्त में रखा हुआ है, जिसकी तोहीन कर रहा है। कहते हैं कि इसकी बीवी ने चादर अपनी उतार के फेंक दी। अब आप देखिए जुल्म के इंतहाश क्या क्या हुआ वहाँ पर। कहते कि इसका सर से चादर का उतारना था, ये उठा, इसने अपनी आबा उतार के फौरन उसके सर पे डाल दी, और डाल के कहता है कि अपनी बीवी से कि तुझे शर्म नहीं आती, तू इस दरबार में लोगों के नाम महरमों के इस मजमे जो है वह तूने अपने सर से चादर उतार दी है, तू नंगे सर हो गई है। कहती है यजीद तुझे शर्म नहीं आती, तुझे हया नहीं आता कि हम जैसी कनीज़ों का नंगा सर जो है वो उसके लिए तेरी गैरत जो है वो जाग उठी है, और ये रसूल की बेटियों को, रसूल की नवासियों को, रसूल के ख़ानदान इस्मत व तहारत की इन मुखद्दरात के सर से तूने रिधाएँ छीनी हुई हैं।
کہ تو نے اسے ذبح کر دیا جو رسول کا جو ہے وہ جگر گوشہ تھا، رسول کی جو اولاد تھا، رسول کا جو بیٹا تھا. تجھے کہیں قیامت تک دنیا میں نہ آخرت میں تجھے امان ملنے والی نہیں ہے. یہ وہ احتجاج تھا جو یزید کے گھر سے بھی نکلا، اس کی کنیز بھی آئی، اس کی بیوی بھی آئی، پھر دربار میں جو مختلف قسم کے لوگ جو ہے وہ وہاں پہ آئے ہوئے تھے، ان سب نے، صحابی رسول سے لے کے کنیزوں تک نے، شام کے اندر جب یہ احتجاج کیا نا، احتجاج کرنے کے بعد اب یزید کی جو ٹون تھی نا، جو بڑی فاتحانہ انداز میں بیٹھا ہوا تھا، بڑا اکڑ کے، بڑا غرور و تکبر میں کہ میں نے شاید بڑا کام کر لیا، اور عجیب و غریب تھا. یہاں تک اس نے سرکار سید و شہداء کے سر اقدس کی، چہرہ مقدس کے، سرکار کے ان لبہائے مبارک کی جو ہے وہ توہین بھی کر رہا تھا. اس کے بعد جو ہے نا یہ بھی کہہ رہا تھا کہ کاش آج جو ہے وہ بدر والے ہوتے میرے آبا و اجداد، اور آ کے دیکھتے کہ میں نے جو ہے وہ ان کے خون کا بدلہ جو ہے وہ علی کے خاندان سے کیسے لیا. اور یہی وہ فخر تھا، اور یزید کے کفر کے لیے یہی جملے کافی ہیں کہ انہیں آج کہہ رہے ہیں کاش میرے آج وہ آبا و اجداد ہوتے. اور دیکھیں یہی تو روایات میں معصومین سے کہ جتنا ظلم اہل بیت کے اوپر ان مسلمانوں نے کیا، قرآن کریم میں تو ان کی مودت کو اللہ نے واجب قرار دیا تھا نا. اگر قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ان سے نفرت کا، نعوذ باللہ، ان پہ ظلم کی بھی کوئی آیت نازل کی ہوتی نا، ان کے اوپر اتنا تم نے ظلم کرنا ہے، تب بھی اتنا ظلم نہ کر پاتے یہ امت. جتنا محبت کو، مودت کو واجب ہونے کے بعد انہوں نے اہل بیت اطہار کے اوپر جو ہے وہ ظلم کیا ہے. اور یقیناً یہ وہ انقلاب تھا کہ جو جس کی راہ ہموار، جب دربار کا ماحول جو ہے وہ سیدہ زینب سلام اللہ علیہ نے یہ دیکھا نا کہ ماحول بن گیا، یزید ندامت کی اس کرسی کے اوپر جو ہے وہ گڑا جا رہا تھا، اور ہر طرف گریہ و نالا کی فریادیں جو ہے وہ شام میں اس دربار میں جو وہ بلند ہونا شروع ہوگی. وہ جو اتنے دنوں سے اتنی محنت، اتنی کوشش کر کے، مہینوں جس پہ اپنا سارا مال، سارا مال و اسباب خرچ کر کے، بڑی بڑی دور سے پردے لا کے جو ہے وہ لٹکائے گئے تھے، جس طرح اسے سجایا گیا تھا، اب یہی اس کو اپنا قبرستان محسوس ہو رہا تھا، اپنا کفن محسوس کر رہا تھا. ان ساری چیزوں کو جو ہر طرف سے اس کو نفرین ہونا شروع ہوئی، تو یہاں پھر جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا نے اپنا وہ تاریخی خطبہ جو ہے وہ اس دربار میں جو ہے وہ انجام دیا. میں ایک کالم پڑھ رہا تھا نوائے وقت میں، وہ چھپا کہ جب جنگ عظیم کے بعد، دوسری جنگ عظیم کے بعد جب یو این او بنی ہے نا، یہ چند ملکوں میں مل کے جن میں امریکہ پیش تھا، اور ساتھ انگلستان، فرانس اور یہ جرمنی، یہ ساری روس، ان ملکوں نے مل کے جو ہے وہ بنائی، بعد میں چین بھی جس میں شامل ہوا ہے. انہوں نے جب اس کو بنانے کے بعد جو اس کا انہوں نے جو حقوق انسانی کے لیے جو ہے نا جو ایجنڈا بنایا تھا، یہ عجیب آپ کے لیے بھی یہ بڑی یہ حیرت کی بات ہوگی کہ یہ جب حقوق انسانی کے لیے، یعنی ہیومن رائٹس کے لیے، جو اس کے اندر جو چیپٹر شامل کیا گیا جس کے اوپر بنیاد جو ہے وہ یونائیٹڈ نیشن کی رکھی گئی تھی کہ آپ کسی یہ کمزور قوم کے اوپر کوئی ظلم نہیں کرے گا. بہرحال آج تو یہ ہوا کہ وہ بس یہ پھر کڈنیپ ہو گئی نا یو این او، لیکن اس وقت جو اس کا ایجنڈا جو بنایا گیا تھا، اسے کسی نے پوچھا تھا کہ بھئی یہ اس کی بنیاد کہاں ہے. سارے بڑے بڑے دماغ جو تھے وہ، ان کے جو انٹلیکچوئل قسم کے لوگ تھے، انہوں نے جب اکٹھے ہو کے اس وہ نتیجے پہ پہنچے، انہوں نے کہا کہ اس کی بنیاد جو ہے یہ ہم نے وہاں سے لیا ہے کہ یزید تھا، اس کے دربار میں ایک خطبہ دیا تھا جناب سرکار علی ابن ابی طالب کی بیٹی زینب بنت علی نے، یہ سارے کا سارا مسودہ جو ہے یہ حقوق انسانی کا، اس کو ہم نے اس خطبے سے جو ہے وہ اخذ کیا ہے، اس خطبے کے سے ہم نے یہ نکات لے کے جو ہے اس میں شامل کیے ہیں. تو سیدہ زینب
ये वो बीबी थी कि जिसका खुतबा जो है वो यूएनओ के चार्टर का जो है वो हिस्सा बन गया, बल्कि वो चार्टर की बुनियाद जो है सईद ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के उस खुतबे के ऊपर जो है वो रखी गई। इंशाल्लाह सईद ज़ैनब सलामुल्लाह के इस खुतबे का भी जिक्र करते हैं। उसके बाद खुतबे के बाद जो इनकलाब हुआ यजीद के दरबार में, फिर उसकी भी बात करते हैं, उसके बाद जो सिलसिला है बाकी। लेकिन ये इनकलाब जो असीरान करबला का अब इस नैज पे पहुंच चुका था कि यजीद को अपनी नदामत जो वो महसूस हो रही थी, अपनी कमाईगी महसूस हो रही थी, अपनी शिकस्त जो है वो तस्लीम, उसे लग रहा था कि ये जिन्हें मैंने कैद करके यहाँ पे खड़ा किया हुआ है, यहाँ पे कैद करके जिन्हें बिठाया हुआ है, दरअसल ये कैदी नहीं है बल्कि मैं अपने ज़मीर का कैदी हूँ। ये तौकिन के गले में नहीं बल्कि मैंने अपने गले में मौला हुसैन को शहीद करके ये जो लानत का तौक है ये मैंने अपने गले में डाल लिया, ये लानत की जंजीरें मैंने अपने गले में डाल ली। और आज तक तारीख गवाह है कि ये वही यजीद है कि जिसके नाम के ऊपर कोई नाम रखने के लिए तैयार नहीं है। और यजीद लफ्ज़ यजीद जो है वो क़्यामत तक जो है वो लानत का की दूसरी निशानी जो है वो बन चुका है। खुदावंद करीम हमें इन पे लानत करने की, अहले बैत अतहार से मोहब्बत करने की तौफीक अनायत फरमाए। व सल्लल्लाहु अला सय्यदना मुहम्मद व अला अतहार। अल्लाहुम्मा